तो ट्रेन में सफ़र करते हुए बहुत देर हो चुके हैं और इसलिए मैं नीचे सीट पर आकर खिड़की के से नज़ारे के मज़े ले रही थी। तो साथ में ही मैं अपने छोटे भाई गुल्लू को अपने साथ रख ली। हम दोनों भाई बहन मिलकर खूब मस्ती कर रहे थे। पर ये इतना सुंदर नज़ारा देखने को मिल रहा था, बहुत मज़ा आया एंड इट वॉज़ वेरी नाइस जर्नी आई हैव।